एक बार की बात है, एक तोता और एक सफास कलंदर जंगल में रहते थे। तोता बहुत चंचल था और हर बात पर सवाल करता था। कलंदर शांत और ज्ञानी था। एक दिन तोते ने पूछा, तुम हमेशा शांत क्यों रहते हो? कलंदर ने मुस्कुराकर कहा, शांति में ही शक्ति है। तोता सोच में पड़ गया। कुछ दिनों बाद जब शेर ने हमला किया, तोता घबरा गया, लेकिन कलंदर शांत रहा और पेड़ की ओट में छिप गया। शेर चला गया। तोते ने कहा, अब समझा शांति कैसे बचाती है।